तो तेल गर्म हो रहा है और इसमें से धुआं निकलने लगेगा। देखिए धुआं निकलने लगेगा और उसका महक जब चला जाएगा ना, तो हल्का सा सिम कर दीजिए और 5 फोरन डालिए। जब चटकने लगे तब उसके अंदर हम लोग हरी मिर्च को डालेंगे। ठीक है, ये जब चटकने लगे तब इसमें जो अदरक मैंने कूटा हुआ है इसको मैं डाल दूंगा। और हाँ, अब इसमें अदरक और ये जो बीट रूट है इसको मैं डाल के थोड़ा भूंजूंगा। इसको लगा, ये जो अदरक है और